हम बात करेंगे, बहुत लोगों को ये बीमारी जैसा ही समझते हैं। रात में बहुत जोर जोर के कराटे मारते रहते हैं, है ना। ये दूसरों को बहुत डिस्टरबेंस भी होता है, कभी कभी तो झगड़ा भी हो जाता है घर वालों के साथ, है ना। ये कराटे जो एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम भी हो गई है आजकल। इसके लिए हम कलर थेरेपी में आसानी से ये कराटे मारना कम कर सकते हैं। इसको कैसे करेंगे, इसके लिए क्या चाहिए? इसके लिए ये 4 कलर्स चाहिए, एक डार्क ब्लू, ऑरेंज, येलो एंड रेड। ठीक है, अब हम इसको देखेंगे कैसे इसको अप्लाई करनी है और कहाँ अप्लाई करनी है। ये देखिए, ये दोनों हाथ में ये लिटिल फिंगर, ये छोटी वाली उंगली जो है, इस पे हम ये पहले लाइन जो होता है उस पे हम ये डार्क ब्लू अप्लाई करेंगे। और ये जो है ये हमारे फिंगर सिस्टम में इसको नोज रिफ्लेक्स बोलते हैं। और यहाँ पे भी हम डार्क ब्लू लगाएंगे। इसको क्यों लगा रहे हैं हम? ये दोनों फिंगर में ये आकाश तत्व जो है उसको कम करने के लिए हम ये दोनों फिंगर में डार्क ब्लू लगा रहे हैं। ठीक है, और नेक्स्ट अभी हम देखेंगे रेड कलर को। रेड कलर को हम कहाँ लगाएंगे? ये बाएं हाथ में, ये जो मिडिल फिंगर है, जो लंबा वाला फिंगर होता है, उस पे हम पहले लाइन पे एक पूरा ऐसे रिंग लगाएंगे और नोज रिफ्लेक्स को भी रेड लगाएंगे। इसका हम क्या कर रहे हैं, ये यहाँ पे हम डायरेक्शन दे रहे हैं। ठीक है, और ये राइट हैंड, ये ऑरेंज कलर को हम राइट हैंड रिंग फिंगर, जो अंगूठी पहनते हैं ना, वो वाला फिंगर में हम फर्स्ट जॉइंट को ऑरेंज लगाएंगे और यहाँ पे नोज रिफ्लेक्स के लिए ऑरेंज लगाएंगे। इसको हम क्यों लगा रहे हैं? ये हमारे पृथ्वी तत्व को थोड़ा कम करने के लिए वहां पे ऑरेंज डाल रहे हैं। और येलो कलर कहाँ डालना है? ये इसको हम राइट हैंड, ये इंडेक्स फिंगर, ये फर्स्ट फिंगर, इसमें हम फर्स्ट जॉइंट में येलो लगा रहे हैं और यहाँ पे भी येलो, नोज रिफ्लेक्स के लिए भी येलो लगाएंगे। इससे हम क्या कर रहे हैं? हम वाटर एलिमेंट, जल तत्व को थोड़ा कम कर रहे हैं। ये 4 कलर से आप एक कराटे मारने वालों के लिए अच्छी तरह से ट्रीट कर सकते हो। इसका आप जरूर उपयोग करें और हमें जरूर बताइए कि आपको कैसे लगा। थैंक यू।